أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة لأهله وسلام على أهلها أما بعد فقد قال مولانا وإمامنا أبو عبد الله الصادق عليه الصلاة والسلام كونوا لنا زينا ولا تكونوا علينا شينا حضرات گرامی قدر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج آپ کی خدمت میں انتہائی دلچسپ واقعے کے ساتھ حاضر ہیں اور آج کا واقعہ بھی اسی طریقے کا ہے اور اسی واقعے سے ملتا جلتا ہے جو کل آپ کی خدمت میں عرض کیا گیا تھا۔ کل اعضاء جسمانی میں جو ہڈیاں پائی جاتی تھیں اور بدن انسانی میں اللہ نے جو ہڈیاں خلق کی ہیں ان کی تفصیلات آپ کی خدمت میں عرض کی گئی تھیں، اور آج اعضاء انسانی کی جو کیفیت ہے اور جو چیزیں ان میں پائی جاتی ہیں ان کی علت اور ان کی وجہ بیان کی جائیں گی۔ تمام علیہ الصلاۃ والسلام کی خدمت میں ایک شخص حاضر ہوا جو امام کا صحابی ہے، امام کا چاہنے والا ہے، جس کا نام ہے ابن ابی لیلی یا ابن ابی لیلی۔ یہ امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ ایک شخص اور بھی تھا، اس کا نام تھا نعمان کوفی۔ نعمان نام تھا، کوفے کا رہنے والا تھا۔ یہ کہتے ہیں کہ ہم دونوں امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت بابرکت میں حاضر ہوئے تو امام نے جو ہے وہ پوچھا کہ یہ شخص کون ہے، یعنی نعمان کے بارے میں۔ امام نے دریافت کیا کہ یہ کون ہے۔ صحابی کہتا ہے کہ ہم نے امام سے کہا کہ یہ شخص نعمان ہے اور کوفے کا رہنے والا ہے۔ چنانچہ امام نے نعمان کی طرف جو ہے وہ خطاب کر کے نعمان سے سوال کیا کہ کیا تم وہی ہو کہ جو اپنی رائے کے اوپر جو کیا ہے دوسری ساری چیزوں کا قیاس کرتے ہو، صرف اپنی ہی رائے کو تم مقدم رکھتے ہو، یہ اپنی رائے کے اوپر قیاس کرنا اور اپنی رائے کو سب سے بالا رکھنا، یہ امام کے خاص شاگرد ابو حنیفہ کا بھی خاص رویہ تھا۔ اس نے کہا ہاں صحیح ہے کہ میں اپنی رائے کو سب کے اوپر رکھتا ہوں اور ہر چیز کا قیاس جو ہے وہ اپنی رائے اور اپنے نظریے سے کرتا ہوں۔ تو امام نے اس سے پوچھا کہ اگر تم ایسا کرتے ہو تو کیا یہ ممکن ہے کہ تم اپنے سر کو، جو تمہارا سر ہے بدن کا حصہ ہے، اسے جسم کے سارے حصوں کے اوپر قیاس کر سکتے ہو؟ نعمان نے کہا نہیں۔ امام نے فرمایا کہ پھر اچھا کام نہیں کرتے ہو۔ پھر امام نے اسے ایک سوال اور کیا، کیا تم یہ جانتے ہو کہ ایک ایسا کلمہ کہ جس کا پہلا حصہ جو ہے وہ کیا ہے، کفر ہے، اور آخری حصہ عین ایمان ہے؟ اس نے کہا نہیں۔ ٹھیک ہے، اس نے کہا نہیں۔ پھر امام علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے سوال کیا کہ کیا تم جو ہے وہ اپنے آنکھ کے پانی کی طرف متوجہ ہو اور بتا سکتے ہو کہ اللہ نے اسے نمکین کیوں رکھا ہے، آنسوؤں کو؟ اور اسی سر کے ایک عزم کی طرف اور اشارہ کر کے آپ نے پوچھا کہ جو ہے وہ یہ بتاؤ کہ اللہ نے انسان کے کان میں ایسی چیز کیوں رکھی ہے کہ جس کا مزہ جو ہے وہ کیا ہے، تلخ ہے، یا یہ کہ جو ہے وہ اللہ نے انسان کے حلق میں جو لعاب رکھا ہے، جو پانی رکھا ہے یعنی تھوک رکھا ہے، اس کو اللہ نے جو ہے وہ بے مزہ کیوں بنایا ہے، اس میں کوئی ٹیسٹ کیوں نہیں رکھا اللہ نے؟ اب جو ابن ابی لیلہ لے کے آئے تھے نعمان کوفی کو، انہوں نے کہا کہ مولا ایسا ہے کہ آپ ہی بہتر جانتے ہیں، آپ بتا دیجیے۔ اس لیے وہ جانتے تھے کہ اس کے بس کی بات نہیں ہے نعمان کی، ٹھیک ہے،
इब्न अबी लैला ने कहा कि मौला आप ही बता दीजिए कि इन सारी चीज़ों के मसलहत क्या है और इनकी इल्लतें क्या हैं, ये जो सवालात आपने किए हैं इनके जवाब आप खुद ही इरशाद फरमा दीजिए तो हम आपके ममनून मुतशक्किर होंगे, आप पर हमारी जान फरमान हो, आप बता दीजिए खुद ही, आप इन जवाब को बयान फरमा दीजिए। अब इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के जो जवाब हैं इन सवालात में और इनके सिलसिले में वो काबिल गौर है। वो फरमाते हैं इमाम के जो है वो अल्लाह ताला ने इंसान की आंख में जो है वो जो देखने वाली चीज है वो असल उसके पीछे जो है वो क्या है, चर्बी है जो कारगर है। वो कलमात कसार मौलाना अमर उन्होंने भी इसके ऊपर इशारा किया है, जहाँ इंसान के ऊपर जो है आपने ताज्जुब का इजहार किया है तो उसमें आपने इरशाद फरमाया कि ये चर्बी से देखता है। तो इमाम ने फरमाया कि चूँकि अल्लाह ने इंसान की आँख को चर्बी से बनाया है, उसमें चर्बी रखी है और इसी चर्बी के जरिए से इंसान देखता भी है। तो इमाम ने फरमाया कि चूँकि ये चर्बी से बनाया गया है इस आँख के पूरे जो है वो निज़ाम को, इसलिए अल्लाह ने इसको नमकीन रखा है इसके पानी को, ठीक है, इसका टेस्ट जो है क्या नमकीन रखा है। और इसके पीछे जो सबब है इमाम ने फरमाया इसको नमकीन रखने के का जो सबब है वो ये कि ताकि चर्बी जो है वो क्या है वो ज़ाया और बर्बाद ना हो जाए, यानी अगर नमकीन है तो उसमें बरकरार रहेगी तो इंसान की आँख की चर्बी और उसकी बीनाई और बसारत क्या है बाकी रहेगी, वो देख सकेगा। लेकिन जैसे ही जो है वो क्या है उसकी नमकीनी ख़त्म हो गई, उसके अंदर जो है वो क्या है शूर होना उसका और उसकी उसके अंदर से नमक कम हो गया उसके पानी से, तो क्या है ये चर्बी क्या है फासिद हो जाएगी, तबाह हो जाएगी, बर्बाद हो जाएगी, ख़राब हो जाएगी और इस तरह से नतीजा दर क्या है इंसान की आँख और उसकी बसारत निगाह और नज़र क्या है वो ख़राब हो जाएगी, ठीक है। फिर इमाम इरशाद फरमाते हैं कि इसी तरीके से इमाम फरमाते हैं किसी तरीके से अगर जो है वो इंसान की आँख में अल्लाह ने नमकीनी ना रखी होती उसके पानी में, तो जो चीज़ भी इंसान के जो है वो आँख के अंदर जाती है इंसान की आँख में जाती है वो क्या है कि आँख को तकलीफ़ पहुँचाती है, उसे अजियत देती है, ये इसकी नमकीनियत है कि आँख की का नमक है पानी का, के कोई भी चीज़ इंसान की आँख में जाती है तो वो आँख को ज़्यादा तकलीफ़ नहीं दे पाती है बल्कि वो चीज़ क्या है खुद जो वो फासिद हो जाती है और इंसान आँख की तकलीफ से महफूज हो जाता है। फिर इमाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने इंसान के कान में तलखी क्यों रखी है, उसमें जो है वो क्या है इस तरह की चीज़ क्यों रखी है कि जिसका मज़ा जो है वो क्या है तलख है, कड़वा है उसका मज़ा, वो क्यों रखी है। इमाम ने फरमाया कि इसलिए रखी है ताकि जो है वो इसके पीछे फलसफा या इल्लत यह है इसलिए ताकि कोई जो है वो क्या है कीड़ा मकोड़ा कोई ऐसी जो है वो फासिद चीज़ जो है वो कान के रास्ते से इंसान के दिमाग और जहन तक ना पहुंच करके उसके जहन को ख़राब ना करे। अगर जो है वो इसको तलख ना रखा होता है अल्लाह ने तो इंसान के दिमाग में उसके कान के रास्ते से कोई भी कीड़ा कोई भी जो है वो ऐसी जो है वो मूदी चीज़ इंसान के दिमाग तक पहुँच जाती है और इंसान का दिमाग जो क्या है फासिद कर देती है। लिहाजा फसाद जहनी से बचाने के लिए अल्लाह ने क्या किया कान में ऐसी चीज़ रख दी कि जिसका मज़ा क्या है तलख है, कि इंसान इन सब चीज़ों से महफूज रहता है, इस नतीजे में क्या है मग़ज़ इंसान और जहन इंसान क्या है सलामत। फिर फरमाया कि इंसान के मुँह में जो पानी है जो लबाब है जो थूक है उसे अल्लाह ने बेमज़ा क्यों बनाया है, यह अजीब इल्लत इमाम अलैहिस्सलाम ने बयान किया। हमारे वालदैन और हमारी रूहें इमाम के इस बयान के ऊपर कुर्बान जाएँ। इमाम फरमाते हैं कि अल्लाह ने इंसान के हल्क में इंसान के दहन में इंसान के मुंह में जो लुआब रखा है थूक रखा है उसे बेमज़ा इसलिए बनाया है ताकि इंसान दूसरी ग़ज़ा और दूसरी अशिया का दूसरे जो है वो क्या है खाने पीने की चीज़ों का सही मानों में मज़ा ले सके टेस्ट कर सके कि किस जो है वो तरह का टेस्ट खाने का है या किसी चीज़ का या किसी फल का है। यकीनन अगर जो है वो अल्लाह ने इंसान के लुआब को इंसान के थूक को जो है वो क्या है खुशमज़ा बनाया होता
बेहतरीन टेस्ट वाला बनाया था, तो बहुत सारी चीज़ें क्या है इंसान, बल्कि कोई चीज़ जो है वो इंसान नहीं समझ पाता किस टेस्ट की कैसी है और अच्छी है या खराब है। और फरमाते हैं कि इसी रुतुबत और इसी लिक्विड के वसीले से, इसी लिक्विड के थ्रू जो है वो क्या है, इंसान के सीने और इंसान के जहन की और जो सर की जो है वो रुतुबतें वो क्या है बाहर आ जाती हैं। खराब चीज़ें क्या इसी के जरिए से बाहर आ जाती हैं, जाहिर से बात बलगम वगैरह के जरिए से बहुत सारी चीज़ें इंसान के बदन से बाहर आ जाती हैं। फिर जो है वो सवाल के जो इमाम ने सबसे पहले किया तो उसका सबसे आखिर में जवाब देते हैं, या आखिरी बात ख़त्म हो जो गुफ्तगु तोलानी ना हो, वीडियो लॉन्ग ना हो, इसके पेश नज़र जो है वो गुफ्तगु मुख्तसर। फरमाते हैं इमाम कि वो कलमा के जिसका अव्वल जो क्या है कुफ्र है और जिसका आखिर आयन ईमान है, वो फरमाते हैं कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह है के जिसका हिस्से अव्वल कुफ्र है के इंसान कहता है ला इलाहा, यानी जहाँ बंदा कुफ्र करता है और सीधे सीधे मना कर देता है कि कोई खुदा नहीं है, और आखिर में कह देता है कि इल्लल्लाह, ये आखिरी हिस्सा क्या है आयन ईमान है जो उसके कुफ्र को ख़त्म कर देता है, कहता है कि जो है वो इल्लल्लाह, लेकिन वो खुदा के जो अकेला है यकता है वाहिद व अहद है। तो इमाम फरमाते हैं कि ये कलमा है कि जिसका अव्वल क्या है कुफ्र है और इसका आखिर ईमान है। बस मेरे अजीज़ो उस मौजू की तरफ मुतवज्जे रहें कि जो हमारे इस गुफ्तगु का उन्वान है कि हम जिन इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से मंसूब हैं उनके बारे में कितना जानते हैं, उन्हें कितना पहचानते हैं। हमें इफ्तखार है कि हम ऐसे आलिम और दाना और आलिम रब्बानी के मालिक इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के मज़हब और मसलक के मानने वाले हैं और उनके वो चाहने वालों में हमारा शुमार है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमको सही मानों में इमाम का चाहने वाला शुमार करे और इमाम के वो क्या है मज़हब और मसलक पर अमल करने वाला शुमार करे, और इमाम की खुशनूदी के लिए हमारे आमाल को अंजाम देने की तौफीक करामत फरमाए। रोज़े महशर अल्लाह इमाम के शफाअत का मुस्तहिक करार दे और हम सबको इमाम के लिए बाइस इज्जत करार दे, बाइस जिल्लत और ग़ार ना करार दे। वआखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नल्लाहा वमलाइकतहु यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा, लब्बैक अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।